Now, when you are joining this meeting, make sure you are joined with the semiconductor this somaya.edu email ID. ये ध्यान में रखो, कोई अगर नहीं है somaya.edu से तो जस्ट चेंज करो अपना लॉगिन. ओके, सो आगे बढ़ते हैं. सो बेसिकली इफ यू टॉक अबाउट द सेमीकंडक्टर मटेरियल्स, एज यू नो, जस्ट टाइप इन द चैट बॉक्स विच मटेरियल यू नो एज अ सेमीकंडक्टर मटेरियल. लास्ट टाइम इन लास्ट लेक्चर्स वी हैव सीन अबाउट द कंडक्टिंग मटेरियल्स, राइट? कंडक्टर्स के बारे में हमने पढ़ा था फर्स्ट चैप्टर. एंड नेक्स्ट वी हैव सीन अबाउट द मैग्नेटिक मटेरियल, मैग्नेटाइजिंग मटेरियल, राइट? चैप्टर नंबर 6. सो आज हम लोग देख रहे हैं चैप्टर नंबर 7, इन विच इट विल बी मोर फोकसिंग ऑन द मटेरियल्स विच आर यूज इन इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग अप्लायंसेस. सो फर्स्ट वी गो विद दिस सेमीकंडक्टर मटेरियल. ओके, सो जस्ट टाइप इन द चैट बॉक्स विच मटेरियल्स यू थिंक are called or you know that they are semiconductor material. First, silicon, very common name, silicon, germanium, yes, gallium, antimony. I think the materials which are related with it are marked on the panel. वो जो आपको सामने दिख रहा है, boron, nichrome, ये सब नहीं है. नाइक्रोम इज नॉट अ सेमीकंडक्टर मटेरियल. इंडियम, सो जो येलो कलर में दिख रहे हैं आपको, सो दे आर बेसिकली आर्सेनिक, यूरेका, इंडियम इज. ओके, सो दीज ऑल आर द सेमीकंडक्टर मटेरियल्स, बट मोस्ट प्रोमिनेंटली वी आर फोकसिंग ऑन सिलिकॉन एंड जर्मेनियम. And this silicon and germanium are also used in the circuit boards, printed circuit boards, and for creating devices like diode, solar cell, and different integrated circuits like ICs, transistors, where we can use the properties of semiconductor material in that particular device. Now the beauty of this particular material is that this material is not having its own value of resistance and conductance. The value is depend on some parameters, and that parameter is easily controllable. It means, imagine a material which allows you to control its resistance, control its conductance. You are in charge of that material to say whether that material should be, you know, acting as a conductor or whether that material is acting as a resistor or insulator. So when you have this capacity, when you have this kind of control, then you will be getting that material to work for some extraordinary things. Like for example, अगर वो material आपके transistor में use होता है या diode में use होता है, you can see how phenomenal work is being done by that material when that material is under your control or the person who has designed that device, वो person के design के control में वो material अपना performance देता है. Okay, so going ahead with this, when we talk about, okay, so what do you mean by semiconductor? So if you are able to see this definition, write it down in your notebook. A semiconductor can be considered a material having a conductivity ranging between that of the insulator and a metal. The properties of a pure semiconductors are intrinsic, while those resulting from the introduction of dopants are called extrinsic. Now what do you mean by this? Intrinsic semiconductor is like the material in its purest form. Okay, so the silicon which is available in the nature in the purest form without any contamination, without any impurity to get added or in contact with this material is called as a I want your answer in chat box, not on the audio, because my audio is mute so that you can get a audio without noise. Okay,
So just type in the chat box. So if you are having a poorest form of semiconductor, what you call it? Just type in the chat box. आप अगर म्यूट म्यूट करके कुछ बात भी करेंगे तो मुझे सुनाई नहीं देगा. If the semiconductor material is pure, we call it as a intrinsic semiconductor. What's the word? Intrinsic semiconductor. Okay. And if you are adding a dopant or a impurity in it, then that mixture of pure semiconductor and the impurity which we are added it is called as a extrinsic semiconductor. So second word is extrinsic. Earlier one is a intrinsic. The intrinsic है. Intrinsic का मतलब है your material is pure semiconductor. It's a pure form. And extrinsic है इसका मतलब है that we have added some impurity. Okay. So this is the difference intrinsic and extrinsic में. आगे बढ़ते हैं. Now these semiconductor materials are classified as we see. First is definitely first we can say that कि either ये pure होगा या फिर impurity add किया होगा. मतलब we will be having a either intrinsic semiconductor or extrinsic semiconductor. Now जो impurity हम उसमें add कर रहे हैं that impurity also has a type. Now if the impurity has a type, then that material can also be reclassified. I hope I am audible to you all and going ahead with this. So we have two types of extrinsic semiconductor. One is N type and one is P type. Okay. So now there is one task for you. Just you have to type in the chat box N type and P type extrinsic semiconductor. Itna aapko type karna hai. N type and P type extrinsic semiconductor. So once you start typing, मुझे message दिखेंगे आपके. So I will able to understand कि कितना लोग ध्यान दे रहे हैं, ध्यान देके सुन रहे हैं. Yes, N type and P type extrinsic semiconductor. So this extrinsic semiconductors are actually made with the intrinsic semiconductor. तो अगर किसी pure चीज में आपको इम्प्यूरिटी ऐड करना है तो सबसे पहले वो प्योर चीज आपके पास होनी चाहिए. सो लेट्स सी व्हाट इज द मीनिंग इट्स प्रॉपर्टीज ऑफ इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर. ओके सो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स वी टेक एग्जांपल ऑफ सिलिकॉन. सो सिलिकॉन का प्योरेस्ट एटम है अपने पास, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर है. सो लेट्स सी सिलिकॉन एटॉमिक स्ट्रक्चर. सिलिकॉन्स एटॉमिक स्ट्रक्चर. नाउ द ब्यूटी ऑफ दिस सिलिकॉन इज दैट इट हैज 14 प्रोटॉन्स, 14 न्यूट्रॉन्स एंड 14 इलेक्ट्रॉन्स. I hope now this image is visible to you. Let me know. Just type SI in the chat box if you are able to see this silicon image. Okay. So the silicon image, you can see 1, 2, 3 and 4. There are 4 electrons at the outermost shell. 1, 2, 3 and 4. Now if we take all the silicon atoms together, we will be having a silicon crystal lattice. Now this word is very important. Okay, what is the word? Silicon, silicon, yeah, silicon crystal lattice. Yes. So now this is how the silicon crystal lattice is look like when we have 5 silicon bonds, or we can say 5 silicon atoms. That one silicon atom will share its electron with the outermost silicons. Now just imagine ye jo beech wala silicon hai, that silicon is actually sharing how many electrons? 4 electrons. 1, 2, 3 and 4 of his own. Okay, of his own.
And this, can you see the pointer by the way? Pointer दिख रहा है आपको? जो सबसे बॉटम वाला जो सिलिकॉन का एटम दिख रहा है आपको, अभी उसके सर्कल में देखो कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, 1, 2, 3, 4 and 5, only 5 are there. But what we want 8, right? So accordingly, this all electrons will be shared by each other, और इसके आगे और भी सिलिकॉन्स एटम जुड़ जाएंगे और ये पूरा क्रिस्टलाइज फॉर्म में ये स्ट्रक्चर बनेगा. ओके, तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स, वो दो इलेक्ट्रॉन्स, ऐसे करके आउटर ऑर्बिट में उसके चार इलेक्ट्रॉन्स ऐड होके 8 इलेक्ट्रॉन्स बन जाएंगे. नो प्रॉब्लम क्या होता है, और वी कैन से दैट ये प्योरेस्ट फॉर्म में अभी भी अवेलेबल है, क्योंकि उसके इलेक्ट्रॉन्स का जो कॉन्फिगरेशन है वो क्या हो रहा है, मैच हो रहा है. बट इफ वी आर कीपिंग दिस मिडल सिलिकॉन, ओके, ये जो मिडल वाला जो सिलिकॉन है उसको वहां पे रखने के बजाय हम लोग समझो कोई दूसरा मटेरियल का एटम वहां पे रखते हैं, जैसे कि बोरॉन. तो बोरॉन का इम्प्यूरिटी एटम अगर हमने वहां पे रख दिया तो यहाँ पे क्या होता है कि इंस्टेड ऑफ हैविंग द फोर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स, सी दिस इज व्हाट वी आर लर्निंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, सो पे अटेंशन. सो इंस्टेड ऑफ हैविंग सिलिकॉन एज अर्लियर केस, नाउ वी आर हैविंग द बोरॉन विच हैज ओनली 3 इलेक्ट्रॉन्स एज द आउटर मोस्ट शेल. सो यू नो दैट अर्लियर केस वॉज ऑल द इलेक्ट्रॉन्स आर देयर एंड दीज ऑल इलेक्ट्रॉन्स आर फॉर्मिंग अ प्रॉपर क्रिस्टल लैटिक स्ट्रक्चर, ओके. बट इन दिस केस वेयर वी आर एडिंग अ बोरॉन एज अ डिफरेंट, यू नो, बोरॉन एज अ डिफरेंट इम्प्यूरिटी इन द ग्रुप ऑफ दिस सिलिकॉन, then what happen, because the boron is having one less electron, okay, one less electron, then there is a formation of hole. What is the word? Formation of hole. Now hole is like it want or it is a vacant space where one extra electron is needed, and this particular vacancy or the hole you can say is forming this type of semiconductor material from p-type and n-type. Now either p-type material and n-type material is done with the help of these impurities, where one in lack of the electron and one in the excess of the electron. So abhi yahan pe hum dekhenge to boron ye jo impurity hai, ye impurity hai trivalent. What is the word? Trivalent. So type in the chat box trivalent impurity, and another impurity we are going to see is pentavalent impurity. Trivalent impurity. Yes, trivalent and pentavalent impurity. So boron is a trivalent impurity, and because we are adding a trivalent impurity, what is the outcome? There is a hole in the material, or you can say there is a material is having lack of electron. अभी अगर इलेक्ट्रॉन की कमतरता है और इलेक्ट्रॉन जो होता है वो आपका निगेटिव चार्ज होता है, बराबर. सो अगर निगेटिव चार्ज कम है तो ये क्या बनेगा, पॉजिटिव बनेगा, राइट. सो पॉजिटिव का पी आप कंसीडर करो, पॉजिटिव का पी कंसीडर करो, एंड लैक ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब होल ऐसा कंसीडर करो, एंड लैक ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब चार से कम, ओके, इट मींस थ्री, ट्राई. सो ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटी जो होता है वो आपके ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटी आपके क्या करता है, सिलिकॉन या फिर कोई भी मटेरियल के साथ क्या करता है, इट्स क्रिएट्स अ वन होल, एंड बिकॉज ऑफ द होल वी कैन हैव द लेस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और वी कैन से लेस नंबर ऑफ निगेटिव चार्ज. सो इट इज अ पॉजिटिव, सो पॉजिटिव तो है पी, तो पी टाइप सेमीकंडक्टर वेयर वी आर एडिंग अ ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटी. सो
ये आपको आइडिया क्लियर हुआ? सबसे पहले मुझे बताओ। तो यहाँ पे होता है एक डोनर इंप्यूरिटी और एक होता है एक्सेप्टर इंप्यूरिटी। तो ये जो ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटी है, क्या ये डोनर इंप्यूरिटी है या फिर ये एक्सेप्टर इंप्यूरिटी है? जस्ट टेल मी इन द चैट बॉक्स। यस, एक्सेप्टर इंप्यूरिटी है। यस, परफेक्ट। नाउ टू लर्न अबाउट दिस मोर, आई एम शेयरिंग वन लिंक विथ यू, सो यू कैन जस्ट गो थ्रू दिस लिंक। इफ यू आर हैविंग दिस लिंक कॉपीड एट यूर ब्राउजर, और यू कैन जस्ट बुकमार्क इट और जस्ट कॉपी इट इन द व्हाट्सएप और समवेयर, तो जहां पे आपको ये सेफ रख सकते हैं आप। ओके, दिस इज अ वन लिंक विच आई हैव शेयर्ड विद यू। दिस इज एन अनदर लिंक वेयर यू आर एबल टू आइडेंटिफाई द डिफरेंस बिटवीन द एक्सट्रेंसिक सेमीकंडक्टर एंड इंट्रेंसिक सेमीकंडक्टर। ओके ओके, तो अभी इससे आगे बढ़ते हैं हम लोग। इन द एक्सट्रेंसिक सेमीकंडक्टर वी हैव दिस इंप्यूरिटीज, द टेक्स्ट मटेरियल इज लाइक पेंटावेलेंट इंप्यूरिटीज एडेड एंड वी आर गेटिंग अ एन टाइप सेमीकंडक्टर, एंड इफ यू आर एडिंग अ ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटी वी आर एबल टू गेट अ एक्स्ट्रा। अभी यहाँ पे क्या होगा, वी विल बी हैविंग अ फ्री इलेक्ट्रॉन, we will be having a free electron or extra electron in that structure, and as boron was there earlier, जैसे हमने वो boron के बारे में पढ़ा था, वैसे यहाँ पे आपका phosphorus, what is the word? Phosphorus. So phosphorus will act as a impurity, pentavalent impurity. Okay, इतना clear हुआ सबको? I hope so. आगे बढ़ते हैं। So intrinsic semiconductor, yes, we have four electrons, four pair, four hole, four bonds, and then boom, we have the purest form of semiconductor called as intrinsic semiconductor, which you are able to see now in the on the screen. Okay. Now extrinsic semiconductor, as we have seen, we can use any of the impurity in the purest form of semiconductor. It can be a 3 valence electrons impurity called as trivalent impurity, and where you have 5 electrons in the outermost, and we have 5 outermost electrons called as a pentavalent impurity. So in one case you will be having a hole, and in one case you are having a free electron. Now both these things like holes as well as electrons will move, both will try to move electron from one potential to another potential, and that particular movement हम लोग जो common man की language में बोलते हैं उसको बोलते हैं current. Okay, so the current is nothing but the flow of electron from one place to another place. And how it is possible? It is possible only because of the availability of holes, free holes and free electrons. Okay, so this is what we are focusing on, our semiconductor material, where we can also have the division or dividing these two as a n-type semiconductor and p-type semiconductor. Now let's see the theory of this n-type semiconductor. So we have SB, SB stands for antimony, antimony as a impurity. Just everyone write SB in the chat box, SB is for antimony. So antimony is added as an impurity. Now we are not talking about the silicon here, we are talking about the germanium. So germanium crystal also need to be pure, what is the word? Germanium crystal should also be pure. And when we are adding this antimony in it, it should be easily start reacting with it. Now once it start reacting, we can easily find whether we are having an excess electron or an excess hole. Okay, so this particular type where germanium crystal is used and you are using antimony, which is, if you talk about the chemical structure of antimony, let me
share that with you. Antimony is basically the, now you can see here, the another tab is open. Okay, so this is what we call it as a chemical structure, or we can say the electron structure. So where we have 1, 2, 3, 4, and 5 outermost orbit electron. अभी सिर्फ वो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में है, इसका मतलब ये नहीं वो छोड़ के किधर भी जा सकते हैं, भाग सकते हैं. इट विल ऑलवेज ट्राई टू कंप्लीट द ऑक्टल. इसका जो 8 इलेक्ट्रॉन्स है वो कंप्लीट करने का ये हमेशा कोशिश करेगा. ओके, सो दिस पर्टिकुलर एसबी और एंटीमनी इज नथिंग बट गिविंग यू एन एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन एंड इट इज कॉल्ड एज अ एन टाइप सेमीकंडक्टर. Because we have an extra electron, it means an extra negative charge is there, and if we have extra negative charge, then this complete atom structure will become negative. Okay, so earlier one was the positive one, so we call it as a p-type semiconductor. Now this is negative, where we have extra electron, free electron, and then we call it as a N-type semiconductor. So I hope you understand this topic about intrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor, and its types of p-type and N-type. So अभी तक आपको सब समझ में आया जो जो हमने डिस्कस किया? अगर नहीं तो चैट बॉक्स में आपका डाउट आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज यू जस्ट टाइप यस इन द चैट बॉक्स. So we have only 3 reply, Ranjana, Ranjan and Ravindra Kumar. बाकी लोग तो नहीं समझा क्या? आपको जब भी बताया जाता है आपको चैट बॉक्स पे टाइप करना है, तो विदाउट लेजीनेस टाइप करना है. ओके, आउट ऑफ 35 स्टूडेंट्स ओनली 7 to 8 आर एबल टू टाइप. So there is one homework question for you, and that is you have to compare the N-type semiconductor material and P-type semiconductor material. What is the difference? N-type semiconductor material and P-type semiconductor material. इसमें जो comparison है, that comparison you have to write down. First you need to find it, and then you need to write it. Okay? आगे बढ़ते हैं. आगे बढ़ते हैं. ओके, पी टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, एन टाइप सेमीकंडक्टर हमने देखा लास्ट टाइम. इसके पहले एन टाइप किसी को जानना था ना? ओके, बहुत सारे सिलिकॉन या जर्मेनियम के एटम के साथ अगर आपने एन टाइप मटेरियल बनाना है, अगर एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बनाना है, यू जस्ट हैव टू ऐड द पेंटावेलेंट इंप्यूरिटी. पेंटावेलेंट इंप्यूरिटी मतलब जिसके आउटर शेल में 5 इलेक्ट्रॉन्स है, वो अगर आपने उसके साथ जोड़ दिया तो बचे हुए 4 इलेक्ट्रॉन्स जो है वो आपके सिलिकॉन के साथ बॉन्ड बना लेंगे, और बचा हुआ 1 इलेक्ट्रॉन जो है वो फ्री इलेक्ट्रॉन कहलाएगा, और वो स्ट्रक्चर, वो जो मटेरियल का केमिकल नेम रहेगा, इट विल बी कंसिडर्ड एज एन टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर. ओके कीर्तिवान, समझ में आया आपको? अभी इसको बोलते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर. अभी होल्स एंड इलेक्ट्रॉन में डिफरेंस ये है कि होल्स मतलब वैकेंसी, जहां पे इलेक्ट्रॉन नहीं है. जैसे अभी आपके आप ट्रेन में ट्रेवल करते हो समझो, तो ट्रेन में एक जगह पे बीच में लिखा रहता है कि यहाँ पे बैठने का नहीं करके, भले लोग बैठते हैं बट वहां पे क्या लिखा है, यहाँ पे बैठने का नहीं बिकॉज ऑफ कोरोना. तो जहाँ पे बैठने का नहीं बीच के सीट पे लिखा है ना, वहां पे कोई जाके बैठ तो सकता है बट अभी कोई बैठा नहीं है, तो इट्स कॉल्ड एज अ होल. ओके, वहां पे इलेक्ट्रॉन के लिए जगह है बट वहां पे इलेक्ट्रॉन अभी तक पहुंचा नहीं है, या फिर इलेक्ट्रॉन वहां पे नहीं है, तो इट कॉल्ड एज अ होल.
और आप ऑफिस से लेट निकले और आप ट्रेन लेट पकड़े, तो आपको बैठने को जगह नहीं मिली और आप खड़े हैं ट्रेन में, तो आप हो गए फ्री इलेक्ट्रॉन जिसको बैठने के लिए जगह नहीं है। ओके अभी ठीक है, ये कंडीशन ट्रेन में चल जाएगा। व्हाट इफ दिस कंडीशन हैपन इन द एरोप्लेन, क्या एरोप्लेन में आप ऐसे ही खड़ा रह के जाओगे? आंसर विल बी नो। आई एक्सपेक्ट दिस आंसर नो इन द चैट बॉक्स, बट स्टिल यू आर लिसनिंग प्रॉपरली एंड फोकसिंग ऑन लिसनिंग, तो मैं अज्यूम करता हूँ कि आप चैट बॉक्स में नहीं लिखेंगे। सो ट्रेन में तो चल जाएगा, प्लेन में ऐसा नहीं चलेगा। इसका मतलब जितना सीट है उस पे आदमी सब बैठने चाहिए, कोई ऐसा एक्स्ट्रा खड़ा रहना नहीं चाहिए। तो एक्स्ट्रा खड़ा रह रहा है मतलब क्या है, उसको बैठने के लिए जगह नहीं है, एंड इट इज कॉल्ड एज अ फ्री इलेक्ट्रॉन। और समझो कि एक सीट वैकेंट है और वहां पे कोई पैसेंजर नहीं आया है, तो वो हो गया होल। तो आई होप आपको होल एंड इलेक्ट्रॉन का कंसेप्ट जो है वो अच्छे से समझ में आया होगा अभी, आई होप सो। ओके अगर समझ में आया है अविनाश तो यू कैन से यस अंडरस्टूड और समथिंग टू गिव अ फीडबैक। ओके मूविंग अहेड विद दिस होमवर्क, समझ में आया सबको क्या करना है? यू हैव टू कंपेयर द पी टाइप मटेरियल एंड एन टाइप मटेरियल। ओके थोड़ा सा हिंट मैं दे ही देता हूँ आपको, आपका सवाल जो है उसको थोड़ा आसान करने के लिए। सबसे पहले देखते हैं डिफरेंस बिटवीन द इंट्रेंसिक सेमीकंडक्टर एंड एक्सट्रेंसिक सेमीकंडक्टर। एक बार जो ये डिफरेंस है उसको हम लोग जरा देख लेते हैं, आपके नोटबुक में भी लिखो। डिफरेंस बिटवीन इंट्रेंसिक सेमीकंडक्टर एंड एक्सट्रेंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रेंसिक सेमीकंडक्टर का मतलब क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंट्रेंसिक सेमीकंडक्टर? इट्स अ प्योर फॉर्म, ओके इट्स अ प्योर फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर, एंड एक्सट्रेंसिक सेमीकंडक्टर इज अ इम्प्योर, it is having some impurity in it. What about the next difference? So I hope you have taken a screenshot of this, or you can even refer this PDF in the Google Classroom, it is already uploaded. Okay moving ahead with this, trivalent impurity, pentavalent impurity, in the pure form there is no impurity, so these are the difference. Now you will come across one term called as minority carrier. What is the word? Minority carrier. तो जैसे मैं आपको पूछता हूँ what is the word, तो either you type that word in the chat box or you note it down, because that concept is important. Okay. So what was that word? Minority carrier. Yes. So if we talk about the n-type semiconductor, as you know, in the n-type semiconductor we have extra electron. Okay. So होल्स विल बी कंसिडर्ड एज अ माइनॉरिटी कैरियर, क्योंकि वहां पे ज्यादा क्या होंगे, एन टाइप सेमीकंडक्टर में एक्स्ट्रा या फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, राइट? सो अगर वो ज्यादा है मेजोरिटी में है तो बचा हुआ कौन है माइनॉरिटी में? आपका यस होल्स। तो होल्स विल बी माइनॉरिटी कैरियर इन एन टाइप सेमीकंडक्टर। अगर इसी बात को हम, इसी लॉजिक को हम अगर पी टाइप सेमीकंडक्टर के लिए यूज करेंगे तो क्या होगा? इन द पी टाइप सेमीकंडक्टर वी हैव ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटी, सो वी हैव मोर होल्स, मतलब पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन्स की कमतरता है वहां पे, सो इलेक्ट्रॉन्स विल बिकम माइनॉरिटी कैरियर देयर एंड होल्स विल बी कंसिडर्ड एज मेजोरिटी कैरियर इन द पी टाइप सेमीकंडक्टर। इतना क्लियर हुआ सबको? ओके यस आगे बढ़ते हैं। नाउ एप्लीकेशंस आर मोस्टली इन डिवाइसेस लाइक डायोड, ट्रांजिस्टर, इंटीग्रेटेड सर्किट्स, एंड देन वी कैन यूज दिस डिवाइसेस एवरीवेयर। डायोड हम पावर सप्लाई में यूज कर सकते हैं, ट्रांजिस्टर हम कोई और इसमें यूज कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स है ये, राइट? गोइंग अहेड विद दिस इंडस्ट्रियल यूसेज, रेलवे में, सोलर पैनल्स में, ट्रांजिस्टर्स, एलईडी, बहुत सारे माइक्रोप्रोसेसर बेस्ड इक्विपमेंट्स में, पीसीबी में, मतलब प्रिंटेड सर्किट बोर्ड में, ये सारे सेमीकंडक्टर मटेरियल्स होते हैं। टेम्परेचर सेंसर, सेमीकंडक्टर, मतलब इलेक्ट्रॉनिक
डिवाइस जहां पे भी आ गया है ना, तो वहां पे सेमीकंडक्टर मटेरियल काफी इम्पोर्टेंट है, यूज होता है। तो ऐसे कौन से डिवाइसेस आपको पता है डायोड और ट्रांजिस्टर छोड़ के, मुझे जरा चैट बॉक्स में बताओ, ट्रांजिस्टर और डायोड छोड़ के इलेक्ट्रॉनिक में ऐसे कौन से छोटे छोटे डिवाइसेस रहते हैं जो आपको पता है, मुझे जरा चैट बॉक्स में बताइए। रेजिस्टेंस नहीं रहे दादा, SCR, DIAC, MOSFET, MOSFET, SCR, DIAC, yes, SCR, okay, what else, TRIAC, yes, what else, UJT, yes, UJT, crystal, crystal मतलब क्या? अच्छा, we have also that IGBT, thyristor, yes, Nitin, FET, yes, IGBT, FET, UJT, yes, TRIAC, MOSFET, रेक्टिफायर में डायोड यूज होता है। ओके, नो व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ दिस सेमीकंडक्टर मटेरियल? सेमीकंडक्टर मटेरियल का एडवांटेज क्या है? डू यू थिंक दैट जो काम हमें काफी ज्यादा मटेरियल यूज करके करना पड़ रहा था, वो काफी स्मॉलर क्वांटिटी में ये सेमीकंडक्टर मटेरियल्स जो है वो कर पाते हैं, राइट? हम डायोड की अगर बात करेंगे तो डायोड का साइज कितना छोटा रहता है, फिर भी वो डायोड जो है वो आपका एसी टू डीसी कन्वर्जन कर सकता है। सिमिलरली फॉर ट्रांजिस्टर एक्टिंग एज अ स्विच, तो ट्रांजिस्टर को एज अ स्विच के लिए काम करना है तो देखो कितना सा छोटा सा डिवाइस है और वो स्विचिंग का काम करता है, एंड दैट इज टू अ वेरी फास्ट स्विचिंग। तो यस, सो दीज आर द डिफरेंट एडवांटेजेस यू कैन सी हियर, लेस स्पेस रिक्वायर्ड, यस, देन दे हैव शॉक प्रूफ भी होते हैं, दे हैव लॉन्गर लाइफ स्पैन। ओनली थिंग इज दैट वी हैव टू यूज इट विद अ प्रॉपर केयर ऑफ टेम्परेचर मेंटेनेंस। टेम्परेचर क्यों जरूरी है? क्योंकि जब इतने छोटे से डिवाइसेस में इतना सारा ज्यादा अमाउंट ऑफ करंट फ्लो होता है तो हीट बहुत जो है, हीट जो है वो क्या होती है, जनरेट होती है, एंड बिकॉज द हीट इज जनरेटेड यू कैन हैव द कूलिंग। ओके, यू नीड द कूलिंग मैकेनिज्म फॉर दैट पर्टिकुलर डिवाइस। तो अगर आपने कूलिंग अच्छे से कर लिया तो आपका सेमीकंडक्टर डिवाइस जो है, देन इट कैन बी एनीथिंग। ओके, आगे बढ़ते हैं। हीट सिंक, यस संतोष, राइट, हीट सिंक्स का होना जरूरी है। सो ये टॉपिक यहाँ पे खत्म होता है। सो थैंक यू फॉर लिसनिंग दिस। अपार्ट फ्रॉम दैट जो हमें अभी नेक्स्ट देखना है, दैट इज कॉल्ड एज अ फाइबर ऑप्टिक्स, फाइबर ऑप्टिक मटेरियल, फाइबर ऑप्टिक स्ट्रक्चर। कौन सा मटेरियल होता है फाइबर ऑप्टिक, क्या होता है ये, इसको थोड़ा हम लोग स्टडी करते हैं। And why we are focusing on this fiber optic material? That is another point we are going to see. Okay, specifically in electronic material. So electronic material में क्या होता है? Now pay your attention, proper attention pay करो. Electronic equipment जो होते हैं, उसमें सबसे खास बात ये होती है कि they are very easily controllable. They are very easily कंट्रोलेबल, मतलब उसमें क्या होता है ना, कंट्रोल जो है वो काफी आसानी से हो जाता है, या काफी आसानी से वो कंट्रोल जो है वो हमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में मिलता है। जैसे कि हम अगर कोई कैमरा की बात करें, या फिर अगर कोई हमारे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स की बात करें, तो जैसे ही मल्टीमीटर, डिजिटल मल्टीमीटर, इलेक्ट्रॉनिक मल्टीमीटर आपने यूज किया, आपको विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड क्या मिलता है, उसका रीडिंग मिलता है। ओके, सो दैट इज अ फर्स्ट एडवांटेज। सेकेंड है उसका कंट्रोल, मतलब यू कैन कंट्रोल इट्स वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस एंड इट्स कंडक्टेंस। आपको अगर उस मटेरियल को उस दिस पर्टिकुलर कंट्रोल, हाँ यस, कंट्रोल जो होता है उसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, तो कंट्रोल के साथ साथ ये भी जरूरी है कि वो कंट्रोल हमें कहाँ पे चाहिए। ओके, सो कंट्रोल कहाँ पे चाहिए, मतलब क्या, वो कंट्रोल हमें शायद सेंसर लेवल पे चाहिए, या हमारे डिवाइस लेवल पे चाहिए,
या फिर डिस्प्ले लेवल पे चाहिए, कहां पे चाहिए वो, एंड दैट इज व्हाट वी कम अक्रॉस विद द वर्ड कम्युनिकेशन अलोंग विद द इलेक्ट्रॉनिक्स. तो आपने बहुत बार सुना होगा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग एंड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग. तो बेसिकली टेलीकम्युनिकेशन तो एक ठीक है, बट इट इज जनरली रिलेटेड विद द कम्युनिकेशन, कि हाउ द कम्युनिकेशन सिग्नल्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर एंड व्हाई दिस सिग्नल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू गिव दैट वैल्यू और दैट इंफॉर्मेशन सो फास्ट. क्योंकि जब तक आपको वो इंफॉर्मेशन मिलेगा नहीं, तब तक आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कितना भी फास्ट काम करने वाला हो तो वो आपका काम होगा नहीं. सिंपल एग्जाम्पल लेंगे तो, इफ यू टेक अ सिंपल एग्जाम्पल, यू सर्च सम स्टडी मटेरियल अबाउट सेमीकंडक्टर मटेरियल ऑन द गूगल एंड ऑन द लैपटॉप और द मोबाइल यू आर यूजिंग, देयर यू कैन इजीली टाइप बिकॉज द टाइपिंग का जो सर्किट है दैट इज इन योर कंट्रोल. बट इफ देयर इज नो कम्युनिकेशन बिटवीन द योर डिवाइस एंड द इंटरनेट एंड द गूगल सर्वर एंड द गूगल एल्गोरिदम, द गूगल विल नॉट बी इन अ पोजिशन टू गिव यू द आंसर. ओके, इट विल नॉट बी इन अ पोजिशन टू गिव यू द आंसर बैक, बिकॉज वंस यू आस्क द क्वेश्चन, दैट क्वेश्चन इज नॉट रीच टू द पर्सन वेयर यू वॉन्ट टू गिव दैट क्वेश्चन टू. जैसे कि बहुत बार ये मार्केटिंग में काफी बार ये यूज करते हैं ये टाइप ऑफ एग्जाम्पल, कि आप अंधेरे में एक पर्सन है, उसको आपको इम्प्रेस करना है, तो आप उसको आंख मार रहे हैं. समझो, तो अंधेरे में आप है और आप आंख मार रहे हैं, तो सामने वाले आदमी को दिखेगा नहीं कि आप क्या कर रहे हो. सिमिलरली दैट कम्युनिकेशन इज नॉट ओनली फ्रॉम वन साइड विच विल गिव यू द रिजल्ट फ्रॉम दैट गूगल. तो जो कम्युनिकेशन है वो जितना फास्ट होगा उतना जल्दी आपको उसका रिजल्ट जो है वो मिलेगा. ओके, एंड दैट इज व्हाट वी आर फोकसिंग अवर टुडेज लर्निंग ऑन द नेक्स्ट मटेरियल विच इज वेरी इंपॉर्टेंटली यूज्ड इन द इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल. सो इट इज कॉल्ड एज अ फाइबर ऑप्टिक. सो गिव अ हेडिंग फाइबर ऑप्टिक इन द नोटबुक. सो एज यू सी इन द स्क्रीन, ऑन द स्क्रीन दैट वी हैव अ ग्लास कोर, then we have a cladding, then we have a coating, then we have a strength member and we have a outer jacket. So this is how the optical fiber cable looks like, in which the middle one, that glass core, is something which is capable of transmitting a huge quantity of data, from one place to another place, and it will create an amazing data transfer with amazing speed. For example, we start with a very basic information, or we can say very basic data, or is it a 1-bit data. Abhi 1-bit data ke bare mein kitne log ko pata hai, mujhe batao. What do you mean by 1-bit data? Okay. So, ye ek wire dikh raha hai hume. Ye wire ke ek side pe red color ka input hai, aur phir ye ghoom ke dusre jagah pe aapko ye red color ka output dikha raha hai. तो ये हो गया फाइबर ऑप्टिक मटेरियल. बट 1-bit डेटा का मतलब है कि यहाँ पे रेड कलर का लाइट है क्या. इफ लाइट इज देयर देन द लॉजिक 1, एंड इफ द लैम्प इज नॉट ग्लोन देयर, वहां पे लाइट नहीं है, तो इट इज कॉल्ड एज अ लॉजिक 0. और ये कितना जल्दी उसका पोजीशन चेंज करता है लैम्प 1 से लेके लैम्प 0 तक, मतलब लैम्प चालू से लैम्प बंद, और उसका एक सीक्वेंस है, मतलब लैम्प चालू लैम्प चालू लैम्प बंद लैम्प बंद. सो इट विल बी कंसिडर्ड एज 11100, लैम्प चालू लैम्प बंद लैम्प चालू लैम्प बंद, ये इसका मीनिंग है. तो इस तरह से आपके इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स का इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरे जगह पे ये फाइबर ऑप्टिक केबल से काफी अच्छे से जाता है, काफी अच्छे से ये ट्रांसमिशन हो पाता है. और इसके लिए वी आर गोइंग टू लर्न दिस मटेरियल. सो हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड इन लर्निंग दिस टॉपिक, जस्ट टाइप मी इन द चैट बॉक्स इफ यू आर रेडी. सो फॉर दिस टॉपिक I will be giving you this link. Everyone just keep this link safe.
and you go through this link for this presentation, and then you will be easily find that fiber optic materials are very important. Okay, so I hope आज हमने जो भी सीखा ये चैप्टर 7 में से, ऑलमोस्ट वी हैव कवर्ड चैप्टर 7, तो चैप्टर 6 हो गया है, चैप्टर 7 हो चुका है. नाउ मेक श्योर दैट यू विल क्रिएट द प्रेजेंटेशन. ये दो चैप्टर्स का किसके पास था ग्रुप? सीआर मथुरा, एक बार क्या करो सब लोग. एक बार रिवीजन करो इसका, क्या क्या है आपका बचा हुआ काम, क्या पेंडिंग है, तो उसके अकॉर्डिंग वी विल हैव द प्रेजेंटेशंस फ्रॉम यू. ओके, सो आगे बढ़ते हैं. कोर, क्लैडिंग, बफर, यॉन, जैकेट, दीज आर द डिफरेंट लेयर्स. इसका ही लिंक मैंने आपको पीपीटी में दिया है, पीपीटी का लिंक दिया है आपको, उसको एक बार गो थ्रू करना है. ओके, एंड दिस इज फॉर इट टूडे. तो आज का लेक्चर इधर ही खत्म होता है. वी हैव गॉन थ्रू द चैप्टर 7 टूडे. सेक्शन 2 में से हमारा मैग्नेटिक मटेरियल हो चुका है एंड इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल हो चुका है अभी आज. ऑप्टिकल फाइबर का मैंने पीपीटी दिया है आपको, उसको गो थ्रू करना है. कुछ डिस्कस किया है हमने, बचा हुआ जो भी है वो बेसिक्स से लेके एप्लीकेशन तक, वो सभी आपको वो पीपीटी में मिलेगा और आपको स्टडी करना है, उसका नोट्स बनाना है एवरीवन. आफ्टर दैट दिस वन एंड मैग्नेटिक मटेरियल, ये काफी अच्छे से हो चुका है मेरे ख्याल से सेक्शन 2 में. सेक्शन 1 में क्या क्या हुआ है जस्ट बताओ मुझे मथुरा. नाउ आई कैन हियर यू ऑल. फर्स्ट मटेरियल ऑफ कंडक्टिविटी एंड फर्स्ट चैप्टर ही कंडक्टर्स. हाँ कंडक्टर्स, हाँ तो ये हो चुका है. उसमें से सुपर कंडक्टिविटी बाकी है, वो हमें देखना है, 0.1.7 देखना है. ओके, देन वी विल गो फॉर द डायलेक्ट्रिक मटेरियल नेक्स्ट टाइम. इसका जो भी मटेरियल है स्टडी मटेरियल मैंने आपको इसमें दिया है, उसको जस्ट रेफरेंस के लिए यूज करना है. अगर कुछ उसमें डाउट आते हैं तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे. इंसुलेटिंग वैक्स वार्निश, दिस विल बी टेकन आफ्टर द इंसुलेटिंग मटेरियल इन द सेक्शन 1. स्पेशल पर्पस मटेरियल भी सबसे एंड में लिए जाएंगे. तो ये जितना भी अभी तक हो चुका है उसका आपको नोट्स बनाना है. ओके, और इसका एक एग्जाम भी प्लान करना है. तो अभी तक कितने वीक हो गए हमारे, व्हेन वी स्टार्टेड फॉर द फर्स्ट मार्च, राइट? तो सैटरडे को शायद हम ये सब्जेक्ट का और यूएनटी का दोनों का मिला के एक क्विज ले लेते हैं. यूएनटी का क्विज हो चुका है मेरे ख्याल से ना, एक यूएनटी का क्विज सॉल्व किया क्या आप लोगों ने, हीटिंग एंड वेल्डिंग का? सर डेमो था ना. यस सर, तो डेमो था ना. हाँ बट किया ना. ठीक है, डेमो था तो भी देखते हैं हम लोग इसको. ठीक है, तो यूएनटी का एक क्विज और आपका ईएम का एक क्विज, ऐसा दो क्विज हम लोग सैटरडे को रखते हैं. ठीक है, तो पहले लेक्चर लेंगे, वो टॉपिक को खत्म करेंगे. यूएनटी में हमारा क्या टॉपिक चल रहा था? हीटिंग एंड वेल्डिंग चालू किया था ना मेरे ख्याल से. तो वेल्डिंग बाकी, वेल्डिंग बाकी था ना. हाँ वेल्डिंग बाकी था. वेल्डिंग, हाँ तो वेल्डिंग कंप्लीट करेंगे फिर, एंड देन विल ड्राइव हुआ था मेरे ख्याल से. हाँ ड्राइव हुआ. फर्स्ट चैप्टर हो चुका है, सेकंड चैप्टर भी हो चुका है, अभी थर्ड चैप्टर में से आधा बाकी है, बराबर? हाँ. ये टैरिफ हो गया ना, टैरिफ हो गया, पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट भी. हाँ टैरिफ हो गया, पावर फैक्टर इम्प्रूवमेंट भी हो गया, एंड देन ड्राइव्स में ये भी हो गया, और अभी इसका आधा पोर्शन हो गया, ये आधा बाकी है. अभी इसके लिए आप यू कैन यू नो